हेलो गाइस, तो कैसे हो आप लोग। स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल में। आज मैं फिर से एक नई वीडियो लेकर के आ चुका हूँ जिसमें मैं आपको बताने वाला हूँ स्पीकर के बारे में। एक्चुअली क्या है कि मैंने अभी हाल ही में वो जो पीछे बॉक्स पड़ा हुआ है ना, फ़िलिप्स का होम ऑडियो स्पीकर मैंने ऑर्डर किया है ऑनलाइन फ्लिपकार्ट के थ्रू। तो मैंने देखा कि काफ़ी लोग इसके बारे में सर्च कर रहे हैं कि, और जब मैंने भी ऑर्डर किया था तो मैंने भी काफ़ी सर्च किया कि क्वालिटी कैसी है, साउंड क्वालिटी कैसी है, बिल्ड क्वालिटी कैसी है। तो ये चीज़ें आज हम इस वीडियो में आपको मैं बताने वाला हूँ और कवर अप करने वाले हैं कि इसकी साउंड क्वालिटी कैसी है और इसकी बिल्ड क्वालिटी कैसी है, क्या वैल्यू फॉर मनी एक प्रोडक्ट है या नहीं, इसका बेस कैसा है। तो गाइस, जो स्पीकर्स का एक जो बॉक्स है इसके बाहर एक रैपर होके लग के आया था फ्लिपकार्ट का, तो वो मैंने निकाल दिया है क्योंकि बहुत बड़ी स्पेस ले रहा था। इसे खोल के देखते हैं। गाइस, सबसे पहले ये मैनुअल है, वारंटी कार्ड तो नहीं है, ये इसके अंदर हो सकता है, हम चेक करते हैं। ये रहा, ये आपका वारंटी कार्ड यहाँ पे है और इसे हम निकाल के साइड पे रख देते हैं यहाँ। और बच जाता है पैकेट, इसके अंदर है रिमोट कंट्रोल। वैसे आई थिंक कैमरा पे ज़्यादा बड़ा लग रहा है लेकिन बहुत छोटा सा है, क्यूट सा है और काफ़ी अच्छा लग रहा है मुझे तो देखने वाइज। तो यूज़ करके पता लगेगा क्या है। तो इसे भी हम यहाँ रख देते हैं। उसके बाद यहाँ पे हमारे पास केबल है। एक तो ये केबल है जिसके वन एंड पे ये प्लग सा दे रखा है और दूसरे एंड पे कुछ भी नहीं है। आई थिंक दिस वन इज़ FM केबल, ये FM के लिए है ये वाली केबल। एंड ये आपकी है RC केबल्स, जिससे आप स्पीकर वगैरह कनेक्ट करोगे। ये वो केबल्स दे रखी हैं, लेकिन मुझे क्यों डाउट हो रहा है कि कम केबल्स हैं यार, ज़्यादा होनी चाहिए। ओ, ये आधी केबल यहीं पे देखो, इसी में दे रखी हैं, यहाँ पे दे रखी हैं। तो ये इसी में पैक होके आई हुई है। ये अलग से केबल है, देखना पड़ेगा किस चीज़ की है। इसे भी हम यहाँ पे रख देते हैं। तो इसे भी हम साइड पर रख देते हैं। अब इसे निकालते हैं। इन सबका पप्पा जी नीचे हैं, तो ये रहे पप्पा जी। तो मैं इसे निकाल करके वीडियो बनाता हूँ क्योंकि अब ऐसे इसे उठाना बड़ा मुश्किल हो जाएगा। तो गाइस, आप देख सकते हो मैंने यहाँ पे जो है सेटअप रेडी कर दिया हुआ है। मैंने इसको अटैच कर दिया, इसकी वायर्स एंड ऑल। तो इसमें आपको दोस्तों एक चीज़ ध्यान रखना है, जो भी आपके ये वाले स्पीकर्स हैं इसके पीछे वायर दे रखी है इसी में, और FL जैसे यहाँ पे लिखा हुआ FL, ठीक है। तो यहाँ पे एक पैनल दे रखा है, यहाँ पे देखिए। तो यहाँ पे जैसे सीरीज़ में लिखा हुआ है, जो उन बॉक्सेस के पीछे लिखा गया यहाँ पे इन स्टिकर्स के ऊपर, वहीं पे आपको यहाँ वो वाली वायर कनेक्ट करनी है। इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। और ये ऊपर वाले ब्लैंक रहेंगे, ये तभी जब टीवी वगैरह आपका लगेगा, टीवी में अटैच करना चाहते हो तो आप यहाँ पे कर सकते हो। और ये आपका FM एंटीना यहाँ पे लगेगा, इसको आप देखिए
ये आपका FM एंटीना केबल जो है यहाँ पे लगेगी आपकी। और दूसरी आपकी रही ये वाला, ये ऑन ऑफ स्विच है, नीचे की तरफ ऑफ हो जाएगा, ऊपर की तरफ ऑन हो जाएगा, ठीक है। तो हम आ जाते हैं आगे की तरफ को, और यहाँ से ही ये आपकी पावर कॉर्ड दे रखी है, तो इसे मैंने यहाँ पे प्लग कर दिया हुआ है। ये ज़्यादा क्लासिक लुक दे रखी है। साइड से इसमें यहाँ से जगह है, तो मुझे एक चीज़ का डर है कि इसमें जो डस्ट वगैरह है वो अंदर ना चली जाए। अब यूज़ करके पता लगेगा इसका क्या है। और काफ़ी यहाँ पे भी जो है काफ़ी क्लासिक इसकी लुक दे रखी है ग्लास टाइप में, तो काफ़ी अच्छा लग रहा है ये वाली चीज़। और यहाँ पे बटन्स हैं, आपको अगर आपको कोई भी चीज़ ऑपरेट करनी है तो यहाँ पे उस चीज़ के लिए बटन है। इनपुट सिलेक्शन की आपको ब्लूटूथ, ऑक्सिलरी केबल, USB, कैसे आपको गाने प्ले करने हैं इसके अंदर, तो क्या कनेक्टिविटी आपकी रहेगी। वॉल्यूम माइनस प्लस है तो आपको पता ही है। नेक्स्ट एंड प्रीवियस, प्ले एंड पॉज, तो ये नॉर्मल जो हमारे बटन्स रहते हैं वही सब दिया गया है। तो आइए चलिए शुरू करते हैं हम इसका साउंड टेस्ट। तो गाइस अगर हम इसकी बात करें बिल्ड क्वालिटी की, तो ये काफ़ी ही अच्छा इसकी मुझे बिल्ड क्वालिटी लगी है। ये वाली चीज़ तो प्लास्टिक है, और ये वाला जो लगा हुआ है ये वुडन है। ये वाली चीज़ बोर्ड का इस्तेमाल आई थिंक किया गया है, और काफ़ी अच्छा है, हैवी है, और बिल्डअप काफ़ी अच्छा है इसका।
ये सब चीज़ें तो प्लास्टिक की हैं। हाँ, लुक्स के मामले में बहुत ज़्यादा अच्छा है, काफ़ी क्लासी लुक, ग्लॉसी लुक एक तरह से दे रहा है आपको यहाँ पे। तो अब आ जाते हैं हम जो छोटे छोटे से स्पीकर्स हैं इसके साथ के। तो अगर हम इसकी बात करें तो इसमें भी देखो काफ़ी नीचे यहाँ पे जैसा कि हम देख पा रहे हैं, तो इसकी भी बिल्ड क्वालिटी बहुत अच्छी लगी मुझे। तो मतलब इतनी ज़्यादा भी नहीं है, मतलब ठीक है, वैल्यू फॉर मनी है। जितना कि इसकी कॉस्टिंग है उतना है, उस लेवल का है। उस प्राइस रेंज में आपको काफ़ी अच्छी चीज़ दी जाती है फिलिप्स के थ्रू। तो अगर हम बात करें यहाँ पे जो ये है, ये भी वही ग्लॉसी सेम लुक है। और बस एक चीज़ की दिक्कत है कि यहाँ पे थोड़ा सा कुछ ग्रिल कर लेते ताकि इसको थोड़ा सपोर्ट मिल जाता, बिकॉज ये काफ़ी सेंसिटिव चीज़ है। अगर घर पे बच्चे हैं या छोटे छोटे बच्चे आपके घर पे हैं तो वो कहीं इस पे हाथ कुछ मार देंगे तिखी चीज़, तो ये आपका फटने का जो है इसका चांस है, जिससे ये ख़राब हो जाएगा। तो थोड़ा ध्यान से रखिएगा बच्चों से। मेरी तरफ से इस बजट रेंज में, इस प्राइस रेंज में साउंड क्वालिटी इज़ गुड एंड बेस बहुत ज़्यादा अच्छा है।